अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज आपको हम दिखा रहे हैं मटन पुलाव। 1 किलो है मटन, 1 प्याली दही, ये हरी मिर्ची हमने ग्राइंड की हैं आधा प्याली, आधा कप, बल्कि आधा कप। नमक 1.5 चम्मच, लहसुन का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट 1 चम्मच, नींबू तकरीबन 2 स्पून नींबू है, उसका रस, दो नींबू हमने काटे थे, उसमें तकरीबन 2 स्पून निकले हैं मैरिनेशन में। हम इसकी मैरिनेशन करेंगे अभी। व्यूअर्स, आप मेरे पेज को सब्सक्राइब भी करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। ये मटन में पुलाव बहुत अच्छा बना हुआ है, आप ज़रूर ट्राई करें, आप भी बनाएं, एंजॉय करें। इसको हम मिक्स करेंगे अच्छी तरह। अच्छी तरह मिक्स करेंगे इसको। मैरिनेशन के हमने लिए रखा है इसको अभी तकरीबन 2 घंटे। तो ये हमने कुकर लिया है, इसमें 2 कप तेल का डाला है और 1.5 चम्मच ज़ीरा, साबुत ज़ीरा, प्याज तकरीबन 3 है, मैंने उसको बारीक काटा हुआ है। इसका हमने थोड़ा निकालेंगे, ये आखिर में हम लगाएंगे चावल के ऊपर मैरिनेशन में। बाकी इसमें हम मटन शामिल करेंगे। इसको अच्छी तरह भूनेंगे। अच्छी तरह हमें इसको भूनेंगे अच्छी तरह। खड़ा गरम मसाला, 2 लौंग, 1 दालचीनी का टुकड़ा, जावित्री, बादाम का फूल, काली मिर्च 6 अदद, लौंग 6 अदद, दालचीनी का 1 टुकड़ा डाला है, 2 बड़े लौंग, इलायची 4 छोटे इलायची,
तेज पत्ता, गरम मसाला 1 चम्मच, ये हमने लहसुन और अदरक का पेस्ट 1 चम्मच दोबारा डाला है इसमें। ये हल्दी, साबित धनिया, इसको हमने थोड़ा कूटा है। साबित धनिया को लेके हमने थोड़ा कूटा है इसमें। ये ज़ीरा, इसको भी हमने थोड़ा करा है, आधा कूटा है इसमें, 2 चम्मच ज़ीरा। काली मिर्च, लेकिन वाइट मिर्च डाली है हमने 2 चम्मच। इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अच्छी तरह भूनेंगे जिससे इसमें मसाले सारे जज्ब हो जाएं। अभी इसका तेल निकल के आ रहा है, तकरीबन अच्छी तरह भूने रहा है। एक किलो मटन है, 1 किलो हमने चावल भिगो के रखे हैं और तकरीबन 1 केजी से ज़्यादा, थोड़ा ज़्यादा पानी है इसमें। इसको हम कम प्रेशर में लगाएंगे जब तक ये हमारा मटन गल जाए। तकरीबन 3 सीटी, तकरीबन 10 मिनट तक हम इसको पकाएंगे। ये तैयार हो गया है, भून रही हूँ इसको अभी। इसका मैंने पानी निकाल के अलग रखा है, वो आखिर में डालेंगे चावलों के साथ। हम चावल का पानी डालेंगे ना, फिर इसमें डालेंगे क्योंकि वो टेस्टी होता है। हरी मिर्च 4 अदद काट के, मैंने तो आलू भी डाले। ये हमने जो पानी गोश्त का मटन का निकाला था वो डाल रहे हैं इसमें। मैंने 1 केजी चावल की हैं, उसको भिगो के रखे थे, अभी उसके हिसाब से हम पानी डालेंगे। तकरीबन 4 गिलास कप थे, 8 कप हम पानी के 4 कप हमने डाले हैं ये मटन वाला पानी, और आधा वो डालेंगे। तो इस पानी में टेस्ट होता है, ये फेंकना नहीं होता है। ये 8 कप हमने पानी डाला है। हरी धनिया, जब तक पानी में उबाल आ जाए, इसमें उबाल आएगा चावल, इसमें चावल डाल रहे हैं हमने। इसमें हमने 8-10 गोल मिर्च भी डाली है, इसकी भी टेस्ट अच्छी आती है खाने में। तैयार हो गया है। तकरीबन हम इसको दम पे रखेंगे, तकरीबन 30 मिनट तक, आधा घंटा इसको हम दम पे रखेंगे। नीचे तवा लगा के आप दम पे रखें 30 मिनट के लिए, बहुत अच्छा दम आ जाता है। मैं तो ऐसे ही करती, नीचे तवा लगाती हूँ और दम पे रखती हूँ इसको। इतने टेस्टी होते हैं वाइट पुलाव और मटन भी। मुझे नमक कम लग रहा था, मैंने 1 चम्मच दोबारा नमक का डाला है। नमक बहुत कम लग रहा था मुझे। आप मटन में बनाएं, आप बीफ में बनाएं, आप चिकन में बनाएं, हर किसी का जायका अपना होता है। मैंने मटन में बनाया है।
ये जो हमने तले हुए प्याज निकाले थे, हरी धनिया, ये हमारा मटन तैयार हो गया है खाने के लिए। हम भी खा के टेस्ट करते हैं, आप भी ज़रूर पकाएं, आप भी खाएं, एंजॉय करें।